हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। आज हमारे पास आई है RX 135 और इस गाड़ी में हम चेंज करने वाले हैं मैकव्हील और इसके बदले में लग जाएगा स्पॉक वाले यानी तार वाले रिंग लग जाएगी इसके अंदर। तो पहले ये मैकव्हील खोल देते दोनों और स्पॉक वाले रिंग हमने रिंग भरने के लिए भेज दिया है, तो वो आएंगे और इसमें फिट हो जाएंगे। तो पहले इसका रिंग खोल देते हैं और मैकव्हील खोल देते हैं और इसके बदले में हम लगाएंगे इसमें तार वाले क्रूम यानी तार वाले रिंग लगाएंगे। क्रूम वाले बहुत अच्छा लगेगा, तो आपको दिखाते हैं। खोलना शुरू करते हैं। आगे का व्हील खुल चुका है, ये रहा व्हील। अभी पीछे का व्हील खोलना बाकी है, वो खोल देते हैं। पीछे का व्हील खोलना स्टार्ट कर दें। पीछे का व्हील खोल देते हैं। ये पीछे का व्हील भी खोल दिया है हमने, ये बाहर निकल गया पीछे का व्हील। ये आगे का व्हील और ये पीछे का व्हील। अभी टायर उसमें चेंज करना है। ये टायर खोल के वो रिंग में लगेंगे और बेरिंग भी इसके खोलकर उसमें लगेगी, तो वो रिंग आएगी तभी इसमें फिटिंग होगा। तो आपको दिखाते हैं। फाइनली हमारे पास आ गया है स्पॉक वाले रिंग और ये है मैकव्हील। जो लगे थे वो निकाल दिए हमने। अभी फ़िलहाल फिट करते हैं इसके अंदर हम ये स्पॉक वाले रिंग यानी ये क्रूम वाले तार है। हमने ये क्रूम करवाया है तार पर, और ये आगे का है और ये पीछे का रिंग है। हमने ड्रम को भी कलर कर दिया था, ये कलर आप देख रहे होंगे। ये हमने ड्रम को भी कलर कर दिया आगे का, और ये पीछे का हमने कलर कर दिया है। अभी इसका फिटिंग करते हैं। पहले ये आगे का रिंग फिट कर देते हैं।
आगे का व्हील रिंग फिट हो चुका है, अब पीछे का कर देते। पीछे का रिंग फिट कर दे। अभी पीछे का रंग फिट हो गया है और आगे का भी रिंग फिट हो गया है। अभी गाड़ी को वॉश करने बाहर रखते हैं, गाड़ी वॉश करते हैं, फिर पॉलिश लगा के उसको रेडी कर देते हैं। हो गई है, हमने स्पोक व्हील डाल दिया उसका, मैक व्हील हमने निकाल दिए इसके, गाड़ी वॉश करके रेडी कर दिया हमने। अभी इसको स्टार्ट करते हैं। अच्छा लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट कर देना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।